अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज मैं आपको सीने की जकड़न के बारे में बताऊंगी, क्योंकि सीना जो है बहुत ज़्यादा बंद हो जाता है और तकलीफ़ भी होती है। वो क्या वजह है कि आपके सीने में रेशा होता है, बलगम होती है, खांसी कर करके आपकी बलगम जो नहीं निकल पाती तो वो सीने में जम जाती है, तो उसमें सांस लेना बहुत मुश्किल होता है और मरीज़ इतना परेशान होता है कि वो कहता है कि मैं अपने अंदर हाथ डालकर ये रेशा जमा इसको निकाल लूँ। इतनी परेशानी होती है, इतनी तकलीफ़ होती है सीने में कि वो दर्द जाती नहीं है। और क्योंकि जब तक आपका रेशा ख़त्म नहीं होगा, आपकी जकड़न ख़त्म नहीं होगी, तो वो आपको सांस कैसे आएगा, आपकी तकलीफ़ कैसे दूर होगी, आपकी दर्द कैसे दूर होगी। तो वो दर्द कैसे दूर होगी, वो जो मैं चीज़ें बता रही हूँ, घर की चीज़ें हैं, वो आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका मरीज़ जो है सुकून से जो है वो रात को रिलैक्स होकर सोएगा और उनकी दर्द ख़त्म हो जाएगी। तो नाज़रीन, बहुत ही आसान नुस्खा मैं बता रही हूँ आपको, घर की चीज़ें हैं। देखिए, अदरक आप इनको ग़िज़ा में इस्तेमाल करते हैं। अदरक जो मैं आपको बता रही हूँ कि ये अदरक आपने ताज़ी लेनी है और अदरक को आपने पीस कर इसका रस निकाल लेना है। 1 चम्मच आपने रस निकालना है। उसके बाद जो है आपने शहद लेना है, खालिस शहद होना चाहिए। आपका जो है ये जो शहद होता है वो जमना नहीं चाहिए। तो ये मैंने शीशी में डाला है। ये हमारे घर में शहद लगा था, मक्खियों का छत्ता, तो हमारे सामने जो है आदमी निकाल कर गया था, तो ये मैंने महफूज कर लिया। तो कुछ बच्चों ने खा लिया, बाकी ये जो शहद है मैं आपको दिखाने के लिए रखा। तो मैंने कहा मैं अपने मरीज़ों को दिखाऊंगी, ताकि ये असल शहद की पहचान होती है। देखें तो ये जो है जमता नहीं है, जैसे मर्जी आप इसको सालों साल रखेंगे तो ये जमेगा नहीं, क्योंकि बाज़ जो शहद होते हैं वो जम जाते हैं। तो नाज़रीन, आपने शहद लेना, अगर आपके पास खालिस शहद नहीं है तो आपने कोशिश यही करनी है कि शहद को आपने खालिस हासिल करना है। तो आजकल तो बहुत मुश्किल है खालिस चीज़ें मिलने के लिए, बहुत परेशानी बनती है कि अच्छी और खालिस चीज़ें नामुमकिन है। आप किसी गाँव वाले से रब्ता करें, वो आपको जो है अपने एतबार वाला बंदा है, वो ज़रूर आपको खालिस शहद देगा। तो नाज़रीन, आपने क्या करना है कि शहद लेना है और अदरक का रस लेना है। अब इन दोनों को आपने क्या करना है, मिक्स करके चाटना है। अब दोनों को जब मिला देंगे तो आपकी सांस की नाली जो है बंद हो चुकी है वो खुल जाएगी। अब देखेंगे इतना आपको सुकून मिलेगा जब आपने शहद और अदरक मिलाकर खाएंगे। 1 चम्मच आपने अदरक जो है इसका रस लेना है, 1 चम्मच आपने शहद उसके अंदर मिक्स कर देना और मरीज़ को चटाना है। तो ये आपने जो है सुबह शाम ये अमल करेंगे। नाश्ता करने के बाद चटाइएगा, रात को सोते वक्त चटाइएगा, तो देखेंगे नाज़रीन मरीज़ सुकून से। उसके ऊपर पानी नहीं आपने बिल्कुल ही पिलाना। मरीज़ जब उसके गले में लगा रहेगा शहद अंदर सीने में, तो देखेंगे उसका जो सीना खुलता चला जाएगा और आपको दवा लेने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। क्योंकि ये नाज़रीन जो है बहुत से फ़ायदेमंद चीज़ें होती हैं, घर की चीज़ें हैं, इनमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। मैं हर वीडियो में यही कहती हूँ कि जो लोग अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाकर तंग हो जाते हैं, फिर वो यूनानी की तरफ आते हैं। वो कहते हैं यूनानी दवाएँ जो है हमें एक चुटकी मिल जाए तो हम खाएँ तो हमें आराम आ जाए। कितने लोग अपनी बीमारियों से तंग हैं और दवाएं अंग्रेज़ी खा कर मुट्ठी भर दवाइयाँ खा कर वो तंग आ चुके होते हैं कि उनके जो है बहुत सी दूसरी बीमारियाँ जो उनको लगी होती हैं। तो फिर वो जब जो आखिरी मरहला जब आ जाता है, तो इतना करीब मरहला आते हैं, तंग हो जाते हैं, फिर वो यूनानी की तरफ लोग आते हैं कि हमें जो है अगर 2-3 महीने भी लगेंगे तो हम दवाई को खा लेंगे। मगर नाज़रीन, आपने अंग्रेज़ी दवाइयाँ छोड़कर अपनी यूनानी की तरफ आइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, ताकि आपको घर बैठे अपनी हर बीमारी का जो है इलाज मिलेगा। वो मेरी वीडियो देखेंगे, क्वांटिटी का ख्याल रखा करें, जो इसे मैं बताती हूँ वैसे अगर आप इस्तेमाल करेंगे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो ये दवाएँ आप घर में तैयार कर सकते हैं नाज़रीन, क्योंकि हम एक ग़िज़ा तैयार करते करते आपको मालूम नहीं कि हमने ये इससे हम ये दवाई भी बना सकते हैं। हम जो सब्ज़ियाँ काटते हैं, हम जो ये प्याज लहसुन काटते हैं, तो इसको हम सोचते नहीं है कि इससे हमें क्या क्या बीमारियां जाती हैं। तो वो क्या आपको नहीं पता, तो मेरी वीडियो को देखें, मैं आपको बताऊंगी कि लहसुन प्याज अदरक से आपने और ये जो ज़ीरा, इन चीज़ों से आपने कैसे अपनी बीमारियां, अपना मोटापा, अपनी बीमारियां, पेट की जिसामत की, सब जो इससे पूरे जिस्म बॉडी में आपकी बीमारियां, वो इन चीज़ों से कैसे आपने दूर करनी है, तो वो मैं आपको बताऊँगी इंशाअल्लाह ताला। कल आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगी नई वीडियो लेकर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। इंशाअल्लाह ताला कल आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगी नई वीडियो लेकर। बाजी पर इनको इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह।